हेलो दोस्तों, आज का वीडियो में बात करेंगे नया वाला जो जियो फोन आया है जिसमें कैमरा लगा हुआ रहता है आगे पीछे। उसमें अगर आपका रिंगटोन नहीं बज रहा है तो उसे आप कैसे ठीक कर पाएंगे। दोस्तों इस वीडियो पे ये सीखने को मिलेगा। वो चैनल पर पाएँ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में घंटे का साइन दबा दीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ये देख सकते हैं, जियो फोन कैमरा वाला है, ठीक ना। यहाँ पे देखिए, ध्यान से देखें तो इस तरफ कैमरा लगा हुआ है यहाँ पे, और यहाँ भी कैमरा है। तो अगर आपके पास इस तरह का मोबाइल फ़ोन है और उसमें रिंगटोन नहीं बज रहा तो आपको क्या करना है। सबसे पहले यहाँ पे इस लॉक को अब बीच वाला ऐसे दबा के रखेंगे तो लॉक खुल जाता है। देखिए, दबा के रखिएगा तो ये लॉक खुल गया, ठीक है ना। और अब आपको क्या करना है, अगर आपका हिंदी मोड है तो और अच्छा, और इंग्लिश मोड है तो वो भी अच्छा। ये जो हच वाला जो बटन है, यहाँ ध्यान से देखिएगा, ये जो हच वाला बटन है इसे दबा के रखना है। तो देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ केवल कंपन। अगर इंग्लिश में होगा तो वहाँ वाइब्रेशन मोड लिखा हुआ आएगा, हिंदी में था इसलिए केवल कंपन लिखा हुआ है। और इसे दबा के अगर रखेंगे फिर से तो देख सकते हैं रिंगटोन और अलर्ट। तो इस तरह आपका मतलब कि रिंगटोन बजेगा। अगर आपका जियो फ़ोन में रिंगटोन अगर नहीं बज रहा है तो सिंपली यही इसी को दबा के रखना है, लॉक खोल के। जिसे मैं बता दे रहा हूँ, ये बंद हो गया तो ये लॉक हो गया, देख सकते हैं। इसको बीचला दबा के लॉक खुल जाता है इस तरह। और जो हच बटन है ये जैसे बताया मैंने, इसे प्रेस करके रखना है हल्का सा। देखिए केवल कंपन लिखा हुआ आ रहा है। इसी तरह फिर से हल्का दबा के रखेंगे तो देखिए इस तरह हो गया। तो उम्मीद करते हैं अगर आपका जियो फ़ोन का रिंगटोन नहीं बज रहा है तो आप इस तरह उसे ठीक कर पाएंगे। और चैनल पर पाएँ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में घंटे का साइन दबा दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।